कौन आपण केबे एक्सपीरियंस करिसंती जेतेबेले आपण स्क्वाट करंती नी बेंड करंती किंबा शोल्डर को मूव करंती हठात आपणक जॉइंट रु कटकट क्रैकिंग किंबा पॉपिंग साउंड आसे आ आपणक मनरे हठात आसे कि बस एबे आर्थराइटिस स्टार्ट हे गला। हेलो एवरीवन, मु डॉक्टर अंकित, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शरीर संजीवनी। आज का ये वीडियो रे आमे साइंटिफिकली डिकोड करिबा क्रेपिटस रो अर्थ कौन आ जॉइंट भितर जो साउंड आसे एटा एक्चुअली आसे कहीं आ सबुठारु इम्पोर्टेंट होउची इज दिस साउंड गुड और बैड। क्रेपिटस रो माने होउची जॉइंट भितर होउथबा साउंड बा ग्राइंडिंग सेंसेशन। एही साउंड प्रत्येक एज ग्रुप लोकंक ठारे देखा देई थाए। यंग हेयंतु किंबा ओल्डर, ऑफिस वर्कर्स ठु नेई कि एथलीट्स मानकरे एही साउंड देखा देई थाए, किंतु एहार अर्थ सबु बेले डिजीज नुह। जॉइंट क्रेपिटस हेबार बहुत गुड़िए कारण रहिछि आ आमे एही कारण गुडी को गोटे गोटे करी आलोचना करिबा। प्रथम कारण हेउछि साइनोवियल फ्लूइड बबल्स। प्रत्येक हेल्दी जॉइंट्स भितरे गोटे साइनोवियल फ्लूइड थाए जहा कि गोटे स्लीपरी लिक्विड जहा कि कार्टिलेज को लुब्रिकेट करी थाए और बोन भितरे फ्रिक्शन किंबा घर्षण को कम करी थाए और स्मूथ मूवमेंट को अलाउ करी थाए। जेतेबेले आमे मूवमेंट करी थाउ एही फ्लूइड भितरे धीरे धीरे छोटा छोटा गैस बबल्स तैयारी होई थाए और धीरे धीरे यह कोलैप्स करी जानती जहा फलरे कटकट क्रैकिंग किंबा पॉपिंग साउंड प्रोड्यूस हेई थाए। 2023 रो गोटे स्टडी अनुसार यह संपूर्ण नेचुरल प्रोसेस और आर्थराइटिस सहित यार कोनोसी डायरेक्ट लिंक नहीं। द्वितीय कारण होउछि लिगामेंट और टेंडन रो मूवमेंट। जेतेबेले आमे जॉइंट को बेंड करी थाउ लिगामेंट निज जागारु टिके शिफ्ट हेई कि पुणी थरे बोन उपरे स्नैपबैक करी थाए, जेमिति कि रबर बैंड को स्ट्रेच करी कि छाड़ी देला परे हुए जहा फलरे पॉपिंग, क्लिकिंग किंबा स्नैपिंग साउंड प्रोड्यूस हेई थाए। स्टडी यह कहे जे जदि एही साउंड पेन फ्री रुहे ताहेले यह जमा क्षतिकारक नुहे। एथलीट्स, जिम गोअर और डांसर्स मानक ठारे यह सबुठारु कॉमन। तृतीय कारण हेउछि जॉइंट भितरे हेउथबा प्रेशर और अलाइनमेंट चेंजेस। जेतेबेले आमे लंबा समय धरी बसी थाउ और हठात छिड़ा ही थाउ किंबा स्ट्रेच करी थाउ जॉइंट कैप्सूल भितरे सडन प्रेशर चेंज हेई थाए और वैक्यूम क्रिएट हुए जहा फलरे पॉपिंग किंबा क्लिकिंग साउंड प्रोड्यूस हेई थाए। 2022 रो गोटे स्टडी अनुसार प्रेशर वेरिएशन और अलाइनमेंट शिफ्ट जॉइंट पॉपिंग किंबा क्लिकिंग रो मुख्य कारण होई पारे। चतुर्थ और सबुठारु मुख्य कारण हेउछि कार्टिलेज डिजेनरेशन बा वेयर एंड टियर। जेतेबेले कार्टिलेज रो स्मूथ सरफेस रफ हो जाई थाए तो बोन्स भितरे फ्रिक्शन बढ़ी जाई थाए और ग्राइंडिंग और ग्रेटिंग साउंड प्रोड्यूस हेई थाए। एही साउंड स्पेशली सेतेबेले आसे जेतेबेले कार्टिलेज भितरे माइक्रो डैमेज होई थाए और कार्टिलेज रो लुब्रिकेशन कम हो जाई थाए। 2022 रो गोटे स्टडी अनुसार कार्टिलेज भितरे होउथबा छोटा छोटा माइक्रो डैमेज लुब्रिकेशन सिस्टम को डिस्टर्ब करी थाए और जॉइंट साउंड किंबा क्रेपिटस को बढ़ेई देई थाए। 2023 रो अन्य गोटे स्टडी यह कहे जे अर्ली कार्टिलेज डिजेनरेशन रे जॉइंट रो इलास्टिसिटी प्रॉपर्टी मध्य कमी जाई थाए। जदि क्रेपिटस सहित पेन, स्वेलिंग, स्टिफनेस और रेस्ट्रिक्शन ऑफ मूवमेंट रहिछि ताहेले यह को इग्नोर करिबा ठीक नुहे। 2017 रो गोटे स्टडी अनुसार नी जॉइंट क्रेपिटस कैन बी एन अर्ली वार्निंग साइन ऑफ ऑस्टियोआर्थराइटिस। 2010 रो आ गोटे स्टडी यह कहे जे रिमाटॉइड आर्थराइटिस पेशेंट मानक ठारे देखा दउथबा जॉय जॉइंट क्रेपिटस अर्ली बोन इरोजन बा डिजेनरेशन रो प्रेडिक्टर भी हेई पारे। अर्थात प्रत्येक कटकट हार्मलेस नुहे, केबे केबे यह रेड फ्लैग भी होई पारे। 2024 रो गोटे स्टडी यह हाइलाइट करूछि जे जेतेबेले कार्टिलेज लुब्रिकेशन कम हो जाई थाए बोन भितरे फ्रिक्शन बढ़ी जाई थाए और जॉइंट डिजेनरेशन फास्ट हेई थाए। सेतिपई कार्टिलेज लुब्रिकेशन और कार्टिलेज हेल्थ को मेंटेन रखिबा निहाती जरूरी। रेगुलर मूवमेंट, हाइड्रेशन और बैलेंस न्यूट्रिशन जॉइंट को प्रोटेक्ट करी थाए।
जदि जॉइंट साउंड सहित पेन स्वेलिंग और स्टिफनेस नहीं ताहेले जमा टेंशन नियंतुनी, बस मूवमेंट और हाइड्रेशन को मेंटेन रखंतु। किंतु एही साउंड सहित जदि पेन स्वेलिंग स्टिफनेस और रेस्ट्रिक्शन ऑफ मूवमेंट रही ताहेले क्वालिफाइड डॉक्टर किंबा फिजियोथेरापिस्ट को कंसल्ट करंतु। रिमेंबर, जॉइंट भितरे होउथबा साउंड केबे केबे वार्निंग बेल भी होई पारे। टाइमली डायग्नोसिस और प्रिवेंटिव फिजियोथेरापी बेस्ट ऑप्शन। जदि आपण मानंकु ए वीडियोटी पसंद लागिला ताहेले वीडियो को लाइक एंड शेयर जेमिति हेले करंतु। आ मो चैनल शरीर संजीवनी को सब्सक्राइब करने को भूलंतुनी। आगो को देखा गोटे नुआ हेल्थ टॉपिक सह। टिल देन स्टे हेल्दी एंड स्टे सेफ।